आज मैं आपको हर्बालाइफ 24 रिव्यू स्ट्रेंथ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा जो कि हर्बालाइफ का लेटेस्ट प्रोडक्ट है मसल बिल्डिंग के लिए। इस वीडियो में आपको हर्बालाइफ 24 रिव्यू स्ट्रेंथ के बैकग्राउंड, बेनिफिट्स, यूसेज एंड खुद का एक्सपीरियंस शेयर करूंगा इसको यूज़ करने का। पहले इंडिया में जो ट्रेंड था सिर्फ फैट लॉस करके बॉडी को सही शेप में लाना, अब ट्रेंड चेंज हो रहा है। अब लोग फैट लॉस करके या वेट गेन करके फिटनेस का नेक्स्ट लेवल अचीव करना चाहते हैं, एक मस्कुलर बॉडी बनाना चाहते हैं। इसी डिमांड एंड ट्रेंड को देखते हुए हर्बालाइफ ने इंडिया में अपना बेस्ट प्रोटीन सप्लीमेंट प्रोडक्ट हर्बालाइफ 24 रिव्यू स्ट्रेंथ लॉन्च किया है। सबसे पहले आपको बता देता हूं, जब आप वर्कआउट करते हैं तो क्या होता है। वर्कआउट के दौरान आपके मसल्स ग्लाइकोजन को एज ए फ्यूल यूज़ करते हैं एनर्जी के लिए, एंड जो आपके मसल प्रोटीन हैं वो ब्रेक डाउन एंड डैमेज होते हैं। तो वर्कआउट के बाद आपकी बॉडी उन ग्लाइकोजन स्टोर्स एंड मसल प्रोटीन्स को रिपेयर एंड रीग्रो करती है। अब मैं आपको बताऊंगा पोस्ट वर्कआउट रिकवरी क्यों इंपॉर्टेंट है। आफ्टर वर्कआउट पोस्ट रिकवरी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है फॉर हाई लेवल परफॉर्मेंस एंड कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट के लिए। इसलिए एक्सरसाइज करने के बाद राइट न्यूट्रिएंट्स खाने से आपकी मसल्स को फास्ट रिपेयर करने में हेल्प होती है। एक्सपर्ट्स रिकमेंड करते हैं कि आपको वर्कआउट करने के बाद राइट अमाउंट ऑफ प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट्स लेने चाहिए, जिससे ग्लाइकोजन का तेज़ी से स्टोरेज होगा और मसल प्रोटीन ग्रोथ जल्दी होगी। एक्सपर्ट्स रिकमेंड करते हैं कि आपको पोस्ट वर्कआउट मील 45 मिनट के अंदर ले लेना चाहिए। पोस्ट वर्कआउट रिकवरी मसल प्रोटीन ब्रेकडाउन को कम करता है, मसल प्रोटीन ग्रोथ में हेल्प करता है, ग्लाइकोजन को रिस्टोर करता है, तेज़ी से रिकवरी करने में हेल्प करता है। आपको हर्बालाइफ 24 रिव्यू स्ट्रेंथ क्यों चूज़ करना चाहिए? क्योंकि हर्बालाइफ रिव्यू स्ट्रेंथ को स्पोर्ट न्यूट्रिशन के बेस्ट एक्सपर्ट्स ने तैयार किया है। हर्बालाइफ 24 बैंड सब्सटेंस टेस्टेड है। यह प्रोडक्ट इन्फॉर्म स्पोर्ट द्वारा सर्टिफाइड है। इन्फॉर्म स्पोर्ट प्रोग्राम यह आश्वस्त करता है कि हर्बालाइफ 24 में कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि स्पोर्ट्स में बैन हो। हर्बालाइफ 24 के हर एक बैच को इन्फॉर्म स्पोर्ट्स प्रोग्राम के तहत टेस्ट करके सुनिश्चित किया जाता है कि इसमें कोई भी बैन सब्सटेंस नहीं है। हर्बालाइफ 24 की पर सर्विंग में आपको 176 कैलोरीज एंड 24 ग्राम हाई क्वालिटी प्रोटीन मिलता है। हर्बालाइफ 24 के की इंग्रेडिएंट्स हैं कैसीन, वे प्रोटीन आइसोलेट, ब्रांचेन अमीनो एसिड्स एंड एल-ग्लूटामाइन। हर्बालाइफ 24 अभी चॉकलेट फ्लेवर में अवेलेबल है। इसमें आपको विटामिन एंड मिनरल्स भी मिलते हैं जो आपकी बॉडी को रिपेयर करने में हेल्प करते हैं। ये इजी टू कैरी सैचेट फॉर्म में आता है और इसमें आपको 10 सैचेट्स मिलते हैं। इसमें कोई भी आर्टिफिशियल स्वीटनर, कलर या फ्लेवर यूज़ नहीं किया गया, जो कि इसकी खासियत को बढ़ाता है। अब मैं आपको डिटेल में हर्बालाइफ 24 के बेनिफिट्स बताता हूँ। सबसे पहले आपको इसमें वे एंड कैसीन प्रोटीन मिलते हैं जो मसल रिबिल्ड करने में हेल्प करते हैं। सेकंड, आपको इसमें कार्बोहाइड्रेट्स मिलते हैं जो मसल ग्रोथ के प्रोसेस को बढ़ाने में हेल्प करते हैं बाय सपोर्टिंग द डिलीवरी ऑफ ब्रांचेन अमीनो एसिड्स। एल-ग्लूटामाइन मिलता है जो हेल्प करता है मसल रिकवरी में। इसमें विटामिन B1, B2, B6, B12 मिलता है जो हमारी बॉडी के नॉर्मल एनर्जी मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है। इसके साथ साथ विटामिन E मिलता है जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है। विटामिन C मिलता है जो हमारी बॉडी की टायर्डनेस एंड फटीग को कम करता है। इसमें हमें आयरन मिलता है जो कि आपके बॉडी के रेड ब्लड टाइप सेल्स एंड ऑक्सीजन को बढ़ाने में हेल्प करता है। आप हर्बालाइफ 24 को स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, लीन मसल बिल्ड करने के लिए यूज़ कर सकते हो। अब मैं आपको इसके यूसेज के बारे में बताऊंगा। हर्बालाइफ 24 इजी टू कैरी सैचेट फॉर्म में आता है। आपने इसके 1 सैचेट को 240 ml पानी में डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है शेकर में। इसकी मिक्सबिलिटी बहुत ही अच्छी है, ये आसानी से मिक्स हो जाता है। आपको डेली 1 सर्विंग लेनी है, जितना रिकमेंड किया है उससे ज़्यादा नहीं लेना। अब मैं आपको खुद का एक्सपीरियंस शेयर करूंगा इसको यूज़ करने का। मुझे हर्बालाइफ 24 रिबिल्ड स्ट्रेंथ को यूज़ करते हुए 18 डेज़ हो गए हैं, तो मैं आपसे अपने 18 डेज़ का एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। मैं डेली 1 आवर वर्कआउट करता हूं एंड उसके 30 मिनट के बाद मैंने हर्बालाइफ 24 लेना स्टार्ट किया है। तो मैंने फील किया जैसे जैसे मैंने इसको लेना स्टार्ट किया है मेरी स्ट्रेंथ बढ़ गई है, मेरी वेट्स उठाने की कैपेसिटी भी इंक्रीज़ हुई है एंड फुल डे एनर्जेटिक फील करता हूँ एंड लीन मसल बिल्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। मेरा खुद का एक्सपीरियंस के बाद मैं रिकमेंड करूँगा हर्बालाइफ 24 मसल रिकवरी में बहुत हेल्प करता है। जो लोग स्पोर्ट्स से फील्ड से बिलोंग करते हैं, अपना स्पोर्ट परफॉर्मेंस बढ़ाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए रिबिल्ड स्ट्रेंथ मस्ट ट्राई प्रोडक्ट है। और अगर आप एक्सरसाइज या बॉडी बिल्डिंग पर्सन हैं एंड मसल बिल्डिंग करना चाहते हैं तो आपको हर्बालाइफ 24 को ज़रूर स्टार्ट करना चाहिए। हर्बालाइफ 24 रिबिल्ड स्ट्रेंथ वर्ल्ड का सबसे बेस्ट प्रोटीन सप्लीमेंट प्रोडक्ट है मसल ग्रोथ के लिए। अगर आप रिबिल्ड स्ट्रेंथ स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे वेलनेस कोच को आज ही कॉन्टैक्ट करिए।